क्या आपको घुटने में क्लिक की आवाज़, दर्द या लॉक महसूस होता है? ये हो सकती है मेनिस्कस इंजरी। मेनिस्कस घुटने का एक कुशन है जो कि सडन मूवमेंट की वजह से, चाहे स्पोर्ट्स खेलते हो या चलते हुए चोट लगने की वजह से फट सकता है। इसकी वजह से सोजिश, दर्द और लॉकिंग आम साइंस हैं। छोटी मेनिस्कस इंजरीज़ का इलाज रेस्ट और फिजियोथेरेपी से हो जाता है। कुछ केसेस में आर्थ्रोस्कोपी यानी कैमरे वाली सर्जरी की ज़रूरत होती है। अगर आपको भी ये मसाइल हैं तो अपने स्पेशलिस्ट से रब्ता करें ताकि छोटी चोट बड़ा मसला ना बन जाए।